जास्त कोंबडी ठीक है तो बजाना दोस्तों वेलकम बैक टू माई चैनल जिसका नाम है घुमक्कड़ गौती। आज तारीख है 10 जनवरी और दोपहर के बज रहे हैं 3:30। हम आज ऑफिस के दोस्त जा रहे हैं पावना लेक कैंपिंग के लिए। मैंने रिक्शा पकड़ ली है और मुझे पहुंचना है हाईवे की तरफ। भाई साहब इतनी ट्रैफिक कि मुझे वो रिक्शा से उतरना पड़ा और अभी मुझे दूसरी रिक्शा कैप्चर करनी पड़ेगी। तो जैसे तैसे मैं तो पहुंच गया हूँ हाईवे पे। अब मैं अपने दोस्तों का इंतज़ार कर रहा हूँ। दोपहर के बज चुके हैं 4:15। देखते हैं कब तक आती है लाल कैरन मुझे पिक करने के लिए। तो लो XUV 700 आ चुकी है कैरन की जगह मुझे पिक करने के लिए। सो टाइम फॉर इंट्रोडक्शन। ये है अनूप, ये है श्याम, ये है रॉबिन, ये है मनीष और ये है कुणाल। आगे शायद से जाम है पूरा हाईवे जाम है। आगे जाम किस चीज का? वो चाकन तले का हाईवे जाम है पूरा। एक्सप्रेस हाईवे लेना है क्या? नहीं। तो मैं कैमरे में मैं आ रहा हूँ गाड़ी आ रहा है क्या हो गया रोबिन? क्या हो गया? कुछ नहीं पकड़ कुछ मत कर इधर भी जाएगा अभी से साबित मोड में मत जाओ यार, अब वहां जाने के बाद प्रॉपर चलाएगा कैसे भी कुछ भी हो वो कंट्रोलिंग है। हेलो, लेकिन तुझको कैसे पता? बाकी गौतम का समझ सकता है। उसने अभी देखा ना तूने कैसा कट मारा। नहीं हुआ है, बहुत टाइम और सेट होने को। उधर सन वो सन है और सेट हो रहा है। अच्छा, हो गया ना सनसेट? सेट तो कुणाल हो रहा है। मेरे को ना कैमरा साफ करने में भूल ही गए। मैं हर बार वो भूल जाता हूँ। चल रहा मेरा वीडियो अच्छा नहीं आता। कुणाल तेरी आइटम मिल गई। तो दोस्तों ये रहा हमारा कैंपिंग लोकेशन, पावना लेक नाइट फायर कैंपिंग, पावना लेक कैंपिंग। यहाँ पे हमने रिसेप्शन पे अपना बुकिंग करा लिया है और ये रहा ऐसा नज़ारा यहाँ का। काफी हैपनिंग है। यहाँ पर टेंट्स है, यहाँ पे लोगों को कूपन दिया गया है स्नैक्स के लिए। ये रहा यहाँ पे कैंपिंग सेक्शन। हम घूम के आ गए।
ये रहा पावना लेक। ये रहा खूबसूरत पावना लेक। क्या नजारा है। दूर तक सिर्फ लेक ही लेक है। लोग यहाँ पे बोटिंग का भी आनंद ले रहे हैं। रात को मौसम बहुत सही होगा यहाँ पे, मजा आने वाला है। चलिए, मेरे दोस्त लोग चले गए हैं स्नैक्स लेने के लिए, मैं भी जाके लेता हूँ। यहाँ पे शायद से मिसल पाव दिया जा रहा है। जी वेळेला घाबरत नाही, तिचे रंग बदलत नाही, डगमगत नाही, वजनाला भीत नाही, काहीही मागत नाही, फक्त देते आराम। आपल्या देशाची ये हमारा हैंडसम हंक कुणाल मिस्किन। ही खुर्ची आहे महान। एलिजिबल बैचलर कुणाल मिस्किन। Transparent pricing. वो वीडियो में कैप्चर हो जाएगा हमारा, हम दंगा नाच होने वाला है वीडियो में। क्या शाम है, क्या मौसम है। वैसे मैंने अब अपना ट्राइपॉड लगा दिया है। एक बहुत ही बेहतरीन, क्या कहते हैं उसे, टाइम लैप्स। इतना अच्छा मौसम है ना, भूल गया मैं वर्ड्स। बहुत ही अच्छा एक टाइम लैप्स निकाल रहा हूँ मैं यहाँ पे। देखते हैं, रिजल्ट आपको दिखेगा। बहुत ही अच्छी शाम कटने वाली है हमारी। शाम, रॉबिन, मनीष यहाँ पे पानी के किनारे पानी का एहसास आनंद लेते हुए, और अनूप और कुणाल पता नहीं कहाँ गए। इंट्रोड्यूस योरसेल्फ। बैक बेंचर। ये है अनिकेत, ये है सिद्धांत। कैसा है टेस्ट? सब आएगा। किरीस का गाना। दोस्ती नाम है सुकून का, जो हर गम में भी मुस्कान दे जाए। लाखों मिलते हैं दुनिया में, पर कोई दोस्त बनकर दिल तक जाए। वक्त ने सिखाया कौन अपना है और कौन सिर्फ भीड़ का हिस्सा। जो हर हाल में साथ खड़ा रहा, वही कहलाया दोस्त, वही रिश्ता।
ना दौलत चाहिए ना शोहरत का नशा, बस एक सच्चा दोस्त हो जिंदगी में जो चुपचाप समझ जाए हर दर्द, बिन कहे ही साथ दे हर घड़ी में। मनीष यहाँ पे कुछ लैंडस्केप निकाल रहा है, मतलब लैंडस्केप ट्रीट टाइम लैप्स। अरे दोस्ती वो नहीं जो हर रोज मिले, दोस्ती वो है जो दूर रहकर भी जुड़े। हालात चाहे जैसे भी हो, दिल से दिल का रिश्ता कभी ना टूटे। कुछ रिश्ते नाम से नहीं, एहसास से पहचाने जाते हैं। दोस्ती भी उन्हीं में से है जो बिना शर्त निभाए जाते हैं। आलू डब्बा डालने के हाँ डब्बा डालने के वो एक्सपीरियंस शेयर करेगा वो। नहीं उसने मेरा एक्सपीरियंस ले लिया था। मंजिल से ज्यादा सफर याद रहता है, जब साथ दोस्त हो हर मोड़ खास रहता है। जीपीएस भटके तो क्या गम, यादों का रास्ता कभी गलत नहीं जाता है। एक अजून आहे ती सुकी वाली। जैसे सूम एक किया तो पूरा गया, इसी में एकदम इसके बीच में जाके खड़े रहेगा। अब दोस्तों ने कहा है तो कोल्ड ड्रिंक्स और पानी तो लेके जाना पड़ेगा। मैं, अनूप, मनीष, हम तीनों ये सामान लेने आए हैं और हम इसे नीचे लेके जाएंगे लेक के पास। आग तो लग चुकी थी, बॉनफायर में भी और ट्रिप में भी। थोड़ी रात, जलता अलाव और कुछ खामोश से ख्याल। जिंदगी भी ऐसी ही तो है, थोड़ी तपिश थोड़ा सवाल।
नहीं नहीं अच्छा लग रहा है अभी और मत डालो लकड़ी रुक जाओ रात भर जलाना है टिकट तो बजाना था। अब बारी थी चिकन बारबेक्यू और बहुत सारा चिकन लेके आएंगे। अच्छा ना टेंशन वेल अभी देखते हैं कि हमारे बाकी दोस्त लोग कहाँ हैं तो शायद कहीं बैठे होंगे ढूंढते हैं शायद वो लोग लेक के पास बैठे हैं हे असं बाहेर बसलं ना की हा फायदा असतो आपण काही बोलू शकतो आणि उधर थोडा कंट्रोल दे बाकी सब व्यवहार तेरे को भी मुश्किल आई और ये हमारे कुछ दोस्त अपना डांस का टैलेंट दिखाते हुए डीजे के सामने। एक नंबर सोना नहीं चांदी नहीं यार तो मिला अरे प्यार कर ले दोनों मिले इस तरह एक मैं और एक तू दोनों मिले इस तरह और जो रंग मन पे हो रहा है ये तो होना वो नहीं फिर वजह क्या हुई इंतजार की बेकरार होना है होते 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 प्यार होता है ओ ये लड़का है ऐसा है जिंदगी क्या चीज प्रीत अमर कर दो होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। न होटल 5 स्टार चाहिए, न प्लान पूरा परफेक्ट हो, दोस्तों की हंसी साथ हो बस, तो हर ट्रिप अपने आप बेस्ट हो। कहीं नहीं किसी में बेवफा वो नहीं मैं यहाँ पे रख रहा हूँ प्लीज याद देना जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा बैग में कपड़े कम और किससे बेहिसाब हो, दोस्त साथ हो तो हर ट्रिप लाजवाब हो। दोस्तों अभी दिन भर की धमाल के बाद यहाँ पे एक बॉनफायर का टाइम हो चुका है। हमने अभी तक खाना नहीं खाया है बट हमने खाना ले लिया है और हम थोड़ी देर में सब लोग खाना खाएंगे। अभी यहाँ पे बॉनफायर है,
और सिंगिंग का प्रोग्राम भी चालू होने वाला है। यहाँ पे बहुत ही मधुर सिंगिंग का प्रोग्राम शुरू हो गया है। गुड मॉर्निंग गाइस, गुड मॉर्निंग फ्रॉम पावना। तो सुबह के 7 बज चुके हैं। नींद तो हुई नहीं हमारी, तो हम उठ गए। यहाँ पे लोग कुछ बॉनफायर लगा के बैठे। और ये रहा कैंपिंग साइट। अभी भी लोग सोए हुए हैं। मेरी तो नींद हुई नहीं, लोग इतना चिल्ला पुकार कर रहे थे, इसलिए नींद भी नहीं हुई। नींद खुल गई। हार्डली 4 घंटे सोया होगा। चलिए लेक का हाल देखते हैं कैसा है। वाह, लेक का नजारा सुबह सुबह। ये फैमिली सेक्शन है। तुरंत लोगे, मेरे को पता नहीं चला। 6 बजे मैं अपने सब लोग उठ चुके हैं और मस्ती के मूड में हैं। टाइम फॉर सम डांस। 3 fun time for games. ये हमारे रेफरी अमित डी, रेफरी। कम ऑन अनिकेत। यहाँ पे ब्रेकफास्ट मिल रहा है। हमने ब्रेकफास्ट तो कर लिया है और कुछ लोग गाड़ी में जाकर बैठ गए।
कुछ लोग यहाँ खड़े हैं, बस हम 5-10 मिनट में निकल जाएंगे यहाँ से। ट्रिप छोटी थी बट यादें उम्र भर की बन गई। दोस्ती की ये यात्रा दिल के नक्शे में बस गई। वो पार्टी लेट्स गो। वो अभी गया है नेक्स्ट लोकेशन ढूंढ। हिल असिस्ट। कुणाल बाबू रास्ता पता है ना? उसके शहर को छोड़ा, उसकी गली में दिल को तोड़ा, सीने में धड़कता है ये दिल। मैंने दिल से उसे निकाला, जो ना करना था कर डाला, भी याद उसी को करता है ये दिल। ये दिल दीवाना दीवाना है ये दिल। चलो चलो, मेरा सफर यहीं तक का था। चलो see you tomorrow. बाय बाय। चलो अनु बाय। तेरा कुछ है क्या बैग में? नहीं, मेरा सामान मेरे पास ही है। हाँ चलो बाय बाय। दोस्तों मैं उतर चुका हूँ रिक्शा से। ये बस हार्डली यहाँ से 300 मीटर है मेरा घर। घर पहुँचता हूँ, आराम करता हूँ और आज का ब्लॉग ये ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिए। मिलते हैं और किसी डगर पे टकराते हुए और एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एंड चिलैक्स।